Good morning to all students. Today we will start a new chapter from Beehive, If I Were You, which is written by Douglas James. इस प्ले में ये होता है कि दो कैरेक्टर्स है इस प्ले में और दोनों अपने डायलॉग्स बोलते हैं। एक कैरेक्टर है जिराड का जो कि जिसका घर रहता है और दूसरा है इंट्रूडर जो घुसपैठिया वो उसके घर में घुस आता है जिराड के घर में। अब जो ये इंट्रूडर है ये जिराड को मारना चाहता है और उसकी आइडेंटिटी चुरा कर खुद जिराड बनना चाहता है और अपनी ज़िंदगी जीना चाहता है। डेट इज़ वाई द टाइटल इफ़ आई वर यू। आई मीन्स ये कौन है तो इंट्रूडर। आई मतलब इंट्रूडर और यू मतलब जिराड की आइडेंटिटी उसको चुरानी है। ओके, लेट अस रीड द चैप्टर। लेट अस रीड द सीन। प्ले में क्या होता है पूरा सीन बताया हुआ होता है स्टेज पर और कमरे में क्या क्या रखा रहता है पूरा पिक्चर बताया हुआ रहता है। सारा हम प्ले करते हैं जब भी तो सारी चीज़ें हम रखते हैं तो यही पूरा सीन बताया है। अ स्मॉल कॉटेज इंटीरियर। स्मॉल कॉटेज इंटीरियर मीन्स होता है कि अंदर की तरफ एक छोटा सा मकान का आंतरिक भाग, अंदर का भाग। देयर इज़ एन एंट्रेंस बैक राइट विच मे बी कर्टेन। मतलब इसमें बताया है कि जो दाईं ओर है राइट साइड में और पीछे की तरफ जो है वो है वहाँ पे एंट्रेंस है। एंट्रेंस मतलब होता है प्रवेश द्वार है जिसके आगे पर्दा लगाया गया है। अनदर डोर टू द लेफ्ट मस्ट बी अ प्रैक्टिकल डोर। और जो अनादर मतलब जो लेफ़्ट साइड का जो डोर है वो दूसरा दरवाज़ा है जो प्रैक्टिकल किया जाने के लिए रखा गया है। प्रैक्टिकली मतलब वहाँ पे काम करने के लिए किया गया है। द फर्नीचर इज़ सिंपल। फर्नीचर जो है वो सिंपल है, साधारण है। कंसिस्टिंग ऑफ अ स्मॉल टेबल टूवर्ड्स द लेफ्ट, अ चेयर और टू एंड a दीवान रेदर अपस्टेज ऑन द राइट। और उसके बाईं ओर एक छोटा सा मेज रखा हुआ है, टेबल रखा हुआ है, एक या दो कुर्सियां रखी है और स्टेज के पीछे राइट साइड में एक दीवान रखा है। दीवान मतलब जो छोटा सा बेड होता है, सिंगल बेड, उसको बोलते हैं दीवान। एंड ऑन द टेबल इज़ टेलीफोन। और टेबल पर टेलीफोन रखा हुआ है। ये पूरा सीन बताया है। When the curtain rises, Gerard is standing by the table making a phone call. जैसे ही पर्दा उठता है तो जिराड जो है वह टेबल के पास खड़ा हुआ फ़ोन लगा रहा था। अब जिराड का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि वो कैसा है तो ही इज़ ऑफ मीडियम हाइट। उसकी हाइट जो है वो मीडियम है। एंड वियरिंग हॉर्न रिम्ड ग्लासेस। हॉर्न रिम्ड ग्लासेस मतलब जो रहता है उसका शेप जो है वो साइड से तीखा तीखा चश्मा लगा के उसने रखा है। ही इज़ ड्रेस्ड इन अ लॉन्ग सूट। उसकी जो ड्रेस है वह उसका सूट जो है वो लॉन्ग है और ग्रेट कोट और उसके ऊपर उसने कोट पहन के रखा है। हीज़ वॉइस इज़ कल्चर्ड। कल्चर्ड मीन्स एजुकेटेड। जो उसकी वॉइस है वह एजुकेटेड है, कल्चर्ड है, सभ्य है, रिफाइंड है। ऐसा लग रहा है कि वह एक पढ़ा लिखा इंसान है। अब हम स्टार्ट करते हैं जिराड की कन्वर्सेशन फ़ोन पर। वेल टेल हिम टू फ़ोन अप डायरेक्टली। अब वह कह रहा है ठीक है उसे सीधे टेलीफोन पर बात करने को कहो। आई मस्ट नो। मुझे पता लगना चाहिए। यस आई एक्सपेक्ट आई विल टिल बी हियर। हाँ मुझे आशा है मैं अभी यहीं पर होऊंगा। बट यू मजंट काउंट ऑन डेट। पर तुम्हें इस पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। इन अबाउट 10 मिनट्स टाइम राइट हो। गुड बाय। 10 मिनट में ठीक है, गुड बाय। He puts down the phone and goes to the divan on the left where there is a traveling bag and start packing. अब इसके बाद जब
जो जिराड है उसने फ़ोन रख दिया और वो दीवान के पास जो लेफ्ट साइड में है वहाँ जाता है और वहाँ पे वह ट्रैवलिंग बैग को लेता है और पैकिंग स्टार्ट कर देता है। Whilst he is thus engaged, another man, similar in build to Gerard, entered from the right silently, revolver in hand. जब वह अपने कार्य में व्यस्त रहता है वैसे ही शरीर वाला दूसरा व्यक्ति चुपचाप वहाँ से राइट साइड से एंटर करता है और उसके हाथ में रिवॉल्वर होता है। He is fleshly dressed in an overcoat and a soft hat. He bumps accidentally against the table and at the sound Jira turns quickly. उसका जो कोट है वो चमकीला ओवर कोट उसने पहन के रखा है। उसके सिर पर हल्के रंग का टोपा है और वह अचानक मेज से टकरा जाता है, टेबल से टकरा जाता है। यह आवाज़ सुनकर जेरार्ड तेजी से मुड़ता है। तो ये कौन है? ये इंट्रूडर है, हमारे प्ले का सेकंड कैरेक्टर। जेरार्ड प्लीजेंटली, वाई इट इज़ अ सरप्राइज मिस्टर जिरार्ड ने प्लीजेंटली मतलब आनंद से, वो ऐसा घबराता नहीं है, उसके हाथ में गन देखकर और अच्छे से बोलता है कि वाह ये तो एक सरप्राइज है। मिस्टर मतलब उसके नाम के लिए वो एड्रेस करता है कि उसका नाम क्या है, उसको पहचानता वो नहीं है। इंट्रूडर, आई एम ग्लेड यू आर प्लीज्ड टू सी मी, मुझे बहुत खुशी है कि तुम मुझे देखकर प्रसन्न हो। आई डोंट थिंक यू विल बी प्लीज्ड फॉर लॉन्ग, अब मैं ये नहीं जानता कि मेरे विचार से कि तुम्हारी ये खुशी ज़्यादा देर तक चल सकेगी, क्योंकि इंट्रूडर जो है वो जिराट को मारने के लिए वहाँ आया था। पुट दोस पाव्स अप, और तुम्हारे हाथ ऊपर करो, पाव्स मीन्स हैंड। दिस इज ऑल वेरी मेलोड्रामेटिक, नॉट वेरी ओरिजिनल परहैप्स, बट मेलोड्रामेटिक मीन्स कोई सी भावनाएं जो हैं वो ज़रूरत से ज़्यादा ही शो होना, तो मतलब एक्सेसिव इमोशंस। तो जिराड जो है वो इंट्रूडर से कहता है कि तुम जो ये नाटक कर रहे हो, ये ऐसा लग रहा है तुम नाटक कर रहे हो, ये ओरिजिनल बिल्कुल। अब इंट्रूडर जो है उसको आगे बोलने नहीं देता है और बीच में ही इंटरप्ट करता है और कहता है ट्राइंग टू बी काम एंड अब इंट्रूडर बोलता है मैं शांत रहने का प्रयास कर रहा हूँ, और वो कंफ्यूज हो जाता है, वो कुछ बोल नहीं पाता है। इससे पहले जिराड उससे कहने लगता है नॉनशैलेंट इज वर्ड आई थिंक, किसी चीज़ में इंटरेस्ट शो नहीं करना, उसको बोलते हैं नॉनशैलेंट। तो वो बोलता है कि तुम ऐसा शो करना चाहते हो, जिराड कहता है कि तुम्हें किसी बात में इंटरेस्ट नहीं है, तुम चुप रहना चाहते हो, मेरे विचार से तुम अपने आप को ऐसा शो करना चाहते हो। इंट्रूडर, थैंक्स अ लॉट, यू विल सून स्टॉप बीइंग स्मार्ट। थैंक्स अ लॉट वो इसलिए कहता है कि थैंक यू, तुमने मेरे बारे में इतनी सारी बातें बताई है, और अब यू विल सून स्टॉप बीइंग स्मार्ट, अब तुम बहुत ज़्यादा, तुम्हारे जो स्मार्टनेस तुम जो दिखा रहे हो वो ज़्यादा देर तक चलने वाली नहीं है। आई विल मेक यू क्राउल, क्राउल मीन्स रेंगना, अब बहुत ही जल्द तुम सांप जैसे रेंगता है वैसे तुम रेंगने लगोगे, मैं तुम्हें ऐसा कर दूंगा। आई वॉन्ट टू नो अ फ्यू थिंग्स सी, बट मुझे उससे पहले कुछ तुमसे बातें जाननी है, कुछ बातें तुमसे मुझे जाननी है। आई होप यू हैव enjoyed this chapter. Thank you so much. We will continue this chapter on tomorrow. Take care.